हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। पापा की हेलो गाइज, आपने बहुत सारी योगा देखे होंगे, लेकिन इस चुतिया बाबा के चुतियापनी योगा को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा प्लीज। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। हेलो गाइज, आपने बहुत ऐसी शादी देखी होगी जिसमें दूल्हे को अपने शादी में घोड़े पर चढ़ के जाते हुए देखे होंगे, लेकिन मैं जो वीडियो दिखाऊंगा उसमें ऐसा नहीं है। प्लीज उसे ध्यान से देखिएगा। हेलो गाइज, आज तक ले आपने बिजली के खंभे पर सिर्फ बंदरों को उछलते कूदते हुए देखे होंगे, लेकिन आज तक इंसान को ऐसा करते हुए नहीं देखे होंगे। लेकिन हम आपको दिखाएंगे, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा प्लीज। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। चलो तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले। हेलो गाइज, अपने लोगों को समुद्र, तालाब, पोखर इसमें नहाते हुए देखे होंगे, लेकिन कभी किसी को गटर के पानी में नहाते हुए नहीं देखे होंगे। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे, प्यार से देखिए। हम नहीं सुधरेंगे, थोड़ा और बिगड़ेंगे। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। हेलो गाइज, आपने बहुत सारे प्यार देखे होंगे, लेकिन हम आपको जो वीडियो दिखाने वाले हैं उस प्यार का हम क्या नाम दे, आप ही हमको कमेंट में बताइएगा प्लीज। हेलो गाइज, जहाँ तक हमें पता है कि हम इसे डांस कह सकते हैं, लेकिन हम जो दिखाएंगे उसे क्या कहेंगे, कौन सी डांस। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। हेलो गाइस, साइकिल को चलाना अच्छी बात है, साइकिल को थोड़ा तेज चलाना और भी अच्छी बात है, लेकिन साइकिल को इतना तेज ना करे कि जिससे हमको घाटे हो। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मन। अरे कहना क्या चाहते हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी। और नीचे जो वो सब्सक्राइब का बटन है ना, उसको हिट करो।